अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आज की वीडियो खाना गैस पंप है। ये हमारे यहाँ गैस के खींचने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। गैस कंप्रेसर कहते हैं हम यहाँ पे इसे। ये हीट गनों में भी ये पंप लगा होता है। तो मैं आज आपको बताऊंगा इसमें फॉल्ट क्या आ रहा है। ये कवर इसका साइड पे कर दो। बड़े दोस्तों ने मुझे कमेंट करके बहुत कुछ कहा है। ये मैं इसका प्लग लगा रहा हूँ। इसमें काफी ज्यादा ये देखें, ये आपको आवाज आ रही है। ये देखें, सक करने की आवाज नहीं आ रही और ये पंप चल रहा है। ठीक है, ये सक नहीं कर रहा, ना आगे से एयर फ्लो कर रहा है। मतलब आगे से आवाज भी नहीं थोड़ी सी भी आ रही और सक भी नहीं कर रहा। लेकिन ये पंप आपको आवाज आ रही है, ये चल रहा है। किट भी हमारी चल रही है, वो लाइट देखें ऑन है। ठीक है, अब क्या करना है आपने दोस्तों, इसका प्लग में से शू उतार लेना है। ये पंप को इसमें से निकाल लेना है। ठीक है, पंप इसमें से बाहर निकाल लेना आपने। ठीक है, पंप को इसके लॉक में से बाहर निकाल लेना है। ये देखें, ये पंप हमारा बाहर आ गया। अब आपने क्या करना है, आवाज आ रही थी पंप, इसका मतलब चल रहा है। आपने इसका नीचे वाला हिस्सा नहीं खोलना, आपने इसके साइड वाले हिस्से दोनों ये खोलने हैं आपने। ठीक है, मैं अभी आपको खोल के दिखाता हूँ। मुझसे बार बार कस्टमर पूछ रहे होते हैं, दोस्त हमारे सब्सक्राइबर मेरे पूछ रहे होते हैं कि इसमें कम गैस आ रही है, कि मसलन कि ये सक कम कर रहा है, तो क्या फॉल्ट हो सकता है। तो मैंने उनको कमेंट में कई दफा कहा कि या तो लीकेज हो सकती है, लीकेज नहीं है तो फिर इसका मैग्नेट खराब होगा। दो चीजें होती हैं। ठीक है, अब मैं आपके सामने इसको खोल के देखते हैं, इसका मैग्नेट खराब है कि लीकेज कर रहा है ये। ठीक है, अभी इसको खोल के साइड पे कर लेते हैं। ये हमारी एक साइड खुल गई। ठीक है, अब आपने क्या करना है, इसकी दूसरी साइड खोल ली है, इधर वाली। ये बिग पंप है, बड़ा पंप है, इसमें छोटा भी आता है। मैं थोड़ा सा आगे कर लेता हूँ कैमरे को, क्योंकि आपको प्रॉपर नजर आए मैं क्या कर रहा हूँ। मेरी कोशिश ये होती है कि मैं आपको प्रॉपर तरीके से समझा सकूं, प्रॉपर तरीके से कर सकूं। ये देखें, ये चारों पेज ये भी खुल गए। खोलने के बाद आपने क्या करना है, ये देखें, ये नट लगा हुआ है, ये नट खोल लेना है इस साइड का। हम इस साइड का नट खोल लेते हैं। इसके ये आपने सीलें वगैरह सारी उतार के साइड पे रख लें। जैसे जैसे उतारते जाएंगे आपने याद रखना है, वैसे वैसे लगाना है। कोई चीज इसकी गुमनी नहीं चाहिए। ठीक है, ये एक साइड से खुल गया, ये इसको ऊपर से उतार लेना। ये उतार लिया और ये देखें, ये निकल आया बाहर। अब ये हम दूसरी साइड से इसको, इसकी सील उतार ली। अब इसको बाहर निकाल लेते हैं। ये देखें, ओ ये देखें, देख रहे हैं दोस्तों, इसका मैग्नेट एक साइड से खराब हो गया है। वो चिपक जाता होगा अंदर और वर्क नहीं कर रहा होगा इसके अंदर। इसका मतलब कि इससे मैग्नेट खराब है। तो मैग्नेट चेक करने का तरीकाकार मैं आपको प्रॉपर बता देता हूँ। इसको खोल ले, कैसे पता चल, मैग्नेट कम भी हो जाते हैं। ये खराब ना हो तो मैग्नेट के अंदर इसकी पावर भी कम हो जाती है। ये देखें, ये लगा रहे हैं, ये ऊपर ऊपर नीचे लगा रहे हैं। ये देखें, इसमें ये चिपक नहीं रहा सही तरह, लूज है। ठीक है, ऊपर नीचे भी करेंगे ये ऐसे चिपक जाएगा। अब मैं आपको इसको मैं नए वाला दिखाता हूँ। ये नए वाला, ये हम उतार लेते हैं। ठीक है, ये मार्केट से आपको 150 का मिल जाएगा इजीली। ठीक है, ये देख रहे हैं, ये मैग्नेट, ये थोड़ी सी एल्फी लगा के उन्होंने आपस में चिपकाया होता है, आगे पीछे हो जाते हैं ये, इसलिए थोड़ी सी एल्फी लगा देते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, आपको आवाज आ रही है ये ठक ठक की, और ये देखें, ये खींचने से भी जल्दी कहीं बाहर नहीं आ रहा। इसका मतलब कि बिल्कुल ओके है इसका मैग्नेट। ठीक है, अब आपने क्या करना है दोस्तों,
इसको इसके अंदर फिक्स कर देना है। हमारा नुक्स निकला मैग्नेट का। मैग्नेट आपको मैं पुराने वाला दिखा देता हूँ। ये देखें, ये खराब निकला मैग्नेट। ये देख रहे हैं, ये चिपक जाता था अंदर, इसकी वजह से ये मसला हुआ है। ठीक है, और इसमें मैग्नेट कम भी हो जाता है। जब कम हो जाए तो शक कम करता है। क्या कम करता है? शक कम करता है। वो गैस को शक कम करता है। कई लोग कहते हैं कि हमारी गैस कम आ रही है, वो फैन लगा भी हुआ ऑन भी है, फिर भी वो कम कर रहा है, तो इसकी वजह हो सकती है। ठीक है, अब ये देखें, ये हमने इसके अंदर आपने ऐसे ही फिक्स कर लेना है। ये देख रहे हैं, ये ऐसे इसके अंदर रख के अब इसको पहले आपने, ये देखें, मैं आपको प्रॉपर बताता हूँ। मुझे कस्टमरों ने कई ने कहा हमसे ये फिक्स नहीं हो रहा है। ये होल्डर देख रहे हैं जिसके ये कॉर्नर बने हुए हैं, सबसे पहले आपने ये इसके अंदर फिक्स करना है। ठीक है, सबसे पहले मैंने ये फिक्स किया। उसके बाद ये आपने इसे घुमा के देख लेना, ये घूम तो नहीं रहा। होल्डर हमारे अपनी जगह पे बैठ गए हैं। ठीक है, उसके बाद आपने इसकी सील लेनी है। क्या लेनी है? इसकी सील लेनी है। ये सील को आपने फिक्स करना है। कैसे? आपने प्रॉपर इसके अंदर लगा के, ठीक है, इसके अंदर इसको प्रॉपर लगा के, सील को इसके अंदर प्रॉपर लगा के ना फिर फिक्स करना है आपने, क्योंकि आगे पीछे नहीं होना चाहिए, लेवल पे पूरे करना है। प्रॉपर फिक्स होने के बाद आपने ये देखे, प्रॉपर मैंने ये इसके अंदर फिक्स कर दी है सील, और इसको इसका सेंटर करना है आपने, बिल्कुल सेंटर रखना है। और फिर आपने इसका ये प्लास्टिक का कवर जो एक ऊपर वाला है, ये आपने, ये लॉक बने होते हैं, ये देखें लॉक नजर आ रहे हैं आपको, छोटे छोटे, वो 3, 1, 2, 3, और ये देखें इसमें सुराख है। ये आपने उसके अंदर घुसाने हैं, इसके अंदर डाल के अच्छे तरीके से आपने लगा लेने हैं। ठीक है, अब इसको घुमा के देख लेना आपने, इसको घुमा के देख लेना। ये देख रहे हैं, ये अब घूम नहीं रहा। अब आपने ये प्रॉपरली इसके ऊपर, इसके सुराखों में ये देने नजर आ रहे हैं आपको, 1, 2, 3 इसमें लगा के इसकी एक साइड बंद कर देनी है। थोड़ा सा टाइट है, ऐसे प्रॉपर तरीके से लगा के इसको आपने, अब इसका ऊपर नट लगा देना आपने। नट लगाने के बाद इसको थोड़ा टाइट करना है आपने, इतना टाइट करना है कि आपको महसूस हो जाए कि ये सही टाइट हो गया। ठीक है, फिर आपने ये देखें सील बाहर आ गई थी, आपने प्रॉपर तरीके से सील बंद करके इसको नीचे पंच कर देना। ठीक है, ये नीचे प्रॉपर तरीके से, ये सील थोड़ी सी भी बाहर नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर इसका लेवल नहीं होगा, ये देखें ये प्रॉपर तरीके से बैठ गई है सील सारी तरफ से। अब आपने क्या करना है, हम इसकी दूसरी साइड पे आ जाना। ये आपको दूसरी साइड नजर आ गई। अब आपने क्या करना है, इसको बिल्कुल सेंटर में रख के, सेम प्रोसीजर वैसा ही है जैसे हम करते हैं। ये देखिए, लॉक वाली सबसे पहले लगानी है आपने, उसके बाद ये सील पकड़ लेनी है, इसको सेंटर करना है आपने, प्रॉपर तरीके से सेंटर करना है। ठीक है, ये देखिए, ये इसके नोक बने होते हैं, ये नजर आ रहे हैं आपको दोनों साइडों में, और ये देखिए इधर भी दोनों साइड पे बने हुए हैं। आपने तो ऊपर तरीके से इसको अपनी जगह पे बिठा के, मैं आपको सामने इसलिए कर रहा हूँ कि आपको समझ आ जाए। ये देखिए, ये बैठ गया। अब आपने इसको सेंटर रख के इसके ऊपर, ये देखें, मैं प्लास्टिक की वो सील, वही सेम प्रोसीजर है जैसे हमने उधर किया है। मैंने आपको एक एक चीज करके समझाई है। और ये इसका लोहे का, ये उसी तरह सेम लगा के इसके जो सुराख है उसके अंदर घुसा देना। लग गया। अब आपने इसका नट भी कस देना। अब आपने ये दूसरा नट भी थोड़ा सा टाइट कर लें इसको अच्छे तरीके से। टाइट होने के बाद ये देखिए, हमारा ये भी टाइट हो चुका है, इस साइड के भी टाइट हो चुका है। अब आपने क्या करना है, इसको प्रॉपर सील लगानी है। ये आपको सील नजर आ रही है इसकी, ये देखिए एक, ये आपने प्रॉपर सील लगानी है। ठीक है, मैं आपके सामने इसलिए कर रहा हूँ कि आपको प्रॉपर समझ आ जाए और आप घर में बैठ के कर सकें। ये देखिए, मैंने ये प्रॉपर सील लगाई है, ये आपको नजर आ रहे हैं, ये सारा मैंने प्रॉपर लगाया है। अब उसके बाद हमने इसका कवर लगा लेना है, ये वाला कवर। ठीक है, इसको प्रॉपर तरीके से आपने बैठाना है, इसके अंदर आना चाहिए ये, क्योंकि ये सही तरह लगा नहीं होगा तो ये यहाँ से गैस लीकेज हो सकती है। ठीक है, ये देखिए, ये हमारा प्रॉपर बैठ गया, ये आप देख सकते हैं, साइडों से आपको नजर आ रहा होगा, ये देखिए। ठीक है, ये प्रॉपर बैठ गया।
अब क्या करना है, इसका ऊपर वाला कवर लगाना है। ऊपर वाला कवर आपने ऐसे ही जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, ये कवर पकड़ लिया मैंने। इसकी सील्स वगैरह ये सारी आपने प्रॉपर लगानी है सारी, क्योंकि अगर ये नहीं सही तरह लगी होंगी तो लीकेज होगी तो फिर प्रेशर नहीं बनेगा। ये देखें, ये अपनी जगह पे बैठ गया। अब हमने इसके चारों पेच पहले एक साइड कस लेनी है आपने, अब ये दूसरा पेच, सारे पेच आपने लगा लेने हैं इसको, चारों पेच। और इसकी इस तरह इस हिसाब से आपने कसाई करनी है कि आपको महसूस होगा ये थोड़े टाइट हो गए हैं। ज्यादा टाइट नहीं करने, ज्यादा टाइट करेंगे तो वो चूड़ी फ्री हो सकती है कवर की। आपने चूड़ी फ्री नहीं करनी, इसकी प्रॉपर तरीके से काम करना है। अब मैं आपको बता रहा हूँ, ये देखें पेचों की कसाई में बारे में बताता हूँ। ये देखें, आपको ये कस रहा हूँ मैं पेच, ये अब आपको महसूस हो गया काफी टाइट हो गया, आपने थोड़ा सा और घुमा देना, बस ज्यादा नहीं घुमाना आपने, क्योंकि ज्यादा घुमाएंगे। ये देखें चेस कसाई पर इसकी हो गई है मुकम्मल। अब आपने थोड़ी सी टाइट कर देना बस। कसाई जब आपको महसूस हो जाएगी इसकी कसाई मुकम्मल हो गई है पेचों की, तो आपने फिर हल्की सी कसाई करनी है, हल्का सा हाथ रख के, ज्यादा जोर नहीं लगाना। ये देखें, ये चारों पेच एक साइड पे हमारे लग चुके हैं। अब हम दूसरी साइड पे आ जाते हैं। मैंने कुछ नहीं किया, आपके सामने मैंने मैग्नेट इसका चेंज किया जो खराब आपको मैंने दिखाया। और साथ साथ ये भी कह दूं, प्लीज लाइक किया करें और शेयर किया करें वीडियो को जितनी भी हो सके। शेयर करने के बाद दोस्तों को जो भी आपके जानने वाले हैं उनको शेयर किया करें और लाइक किया करें। कुछ पूछना हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करता हूँ सबको जवाब देने की। कुछ भाई रह जाते हैं, नाराज ना हो। ये देखें, इसकी भी साइडों पे ये देख रहे हैं, मैंने बिल्कुल प्रॉपर तरीके से इसकी सील भी बिठा दी है। अब दोस्तों क्या करना है, आपको मैं दिखा देता हूँ। इसका कवर जो हमने लगाया था सेम वैसे प्रोसीजर है जैसे हमने उधर किया है। ये अब आपने प्रॉपर तरीके से इसको भी बिठाना है। ये देखें, ये बैठ गया, इसको सीधा लगाना है आपने। देखें अपनी जगह पे ये प्रॉपर बैठना चाहिए। ये देखें, मैं आपको ये साइड से दिखा रहा हूँ ना, ये साइड पे सारा प्रॉपर तरीके से बैठ गया। अब इसका कवर ऊपर वाला, ये कवर की सीलें आपने बिल्कुल सीधी करके लगानी है। आपको मैं दिखा रहा हूँ, सामने करके दिखा रहा हूँ। ये प्रॉपर तरीके से लगानी है क्योंकि लीकेज नहीं होगी फिर। ये लग गया, ये देखिए कवर आपको सील नजर आ रही है। अब मैंने ये बिठा देना इसके ऊपर। ये देखिए, ये भी हमारी बैठ गई। अब हम इसके चारों पेच लगाएंगे। ये चारों पेच लगने के बाद मैं हल्की सी पहले नॉर्मल कसाई डालता हूँ चारों पेचों की। जब प्रॉपर कसाई हो जाती है ठीक है, अब मैं इसको टाइट करके आपको बताऊंगा कैसे टाइट करनी है। आपको मैंने पहले भी बताया, ये जब पूरी कसाई हो जाती है तो हल्के हल्के से आपने थोड़ा सा ज्यादा टाइट कर देना कि इसकी चूड़ी नहीं फ्री करनी है आपने। मैंने आपको बार बार बताया, क्योंकि फ्री होगी तो फिर वहां पे नाजुक हो जाएगा काम और लीकेज हो सकती है। ये देखिए हमारे लग गए चारों पेच, कसाई भी डल गई। अब हम इसमें फिक्स कर देते हैं। अगर आपको ये खोलने में और परेशानी होती है लगाने में, तो आप उसकी पिक्चर ले सकते हो, तस्वीर लेके आप उसको फिक्स कर सकते हो। आपको याद रहेगा तस्वीर देख के कि मैंने कहां से कौन सी चीज खोली थी। ठीक है, ये सारा काम मैंने आपके सामने किया है, छुपाया नहीं है कि ये आधा काम कुछ और कर दिया, आधा काम कुछ और। वो काम नहीं किया मैंने, प्रॉपर आपके सामने मैं लॉक तक आपके सामने करता हूँ फिक्स।
ठीक है। अब ये हम इसके पाइप लगा लेते हैं। पाइप लग गए। अब हम इसको प्लग में शू लगाते हैं। ये आपको नजर आ रहा है। अब हम इसको ऑन करके देखते हैं। ये आपको आवाज आ रही है, ये देखिए अब शक की आवाज आ रही है आपको, पहले नहीं कर रहा था। इसका मतलब ये प्रॉपर शक कर रहा है और इसकी एयर भी निकल रही है बिल्कुल ओके करके। मैं आपको भी दिखा देता हूँ इसकी एयर। ये देखें, ये मेरे पास टिश्यू का टुकड़ा है, ठीक है। ये देखें, ये देखें, आपको टिश्यू का टुकड़ा नजर आ रहा है, ये हवा के साथ। ये देखिए आगे को जा रहा है, ये मैं आगे करता हूँ, ये ठीक है। इसका मतलब है ये एयर भी कर रहा है और शक भी, आवाज आपको आ रही है। इसका मतलब ये बिल्कुल ओके हो गया है। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक किया करें, शेयर किया करें। अल्लाह हाफिज़।